खबर पठानकोट से है, जहां एक बड़ा हादसा होने से बाल बाल टल गया। दरअसल गुवाहाटी से जम्मू कश्मीर जा रही गुवाहाटी एक्सप्रेस अचानक पठानकोट कैंट रेलवे स्टेशन पर पटरी से उतर गई। गनीमत रही कि स्टेशन पार करते वक्त ट्रेन की स्पीड बहुत कम थी, जिसकी वजह से सभी यात्री सुरक्षित बच गए। ट्रेन का जो डिब्बा पटरी से उतरा है, वह ट्रेन का सबसे आखिरी डिब्बा था। फिलहाल पठानकोट स्टेशन से रिकवरी यूनिट ट्रेन के डिब्बे को दोबारा पटरी पर चढ़ाने का काम कर रही है। सर देखिए, अब गाड़ी तो स्टेशन आने वाला था, इसकी वजह से स्लो हो गया था। अभी ये यहाँ पे जो चेंज करते हैं ना, ट्रैक चेंज करने में शायद यहाँ मिस्टेक हुआ और ये उतर गया। वहीं से आप देख रहे हैं इतना लंबा घिसटा करके आया हुआ है। और ड्राइवर का हम शुक्रगुजार है कि कम से कम पूरे डब्बे में आदमी है। कम से कम मेरे डब्बे में, जिस डब्बे में हूँ S3 में, उसमें 300 आदमी तो वैष्णो माता जा रहे हैं। वैष्णो माता का कृपा है और उन लोगों का शायद भक्ति कुछ रंग लाया कि ड्राइवर को नज़र आ गया, नहीं तो अगर ये गाड़ी तो तेज़ भी जा सकती थी स्टेशन तक।